आज जो है हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं यूनी का क्रेडिट कार्ड। देखते हैं, मैंने ऑर्डर किया था, ऑर्डर क्या मतलब इसको अप्लाई करा ऑनलाइन, तो अपना पैन कार्ड नंबर वगैरह मांगा, आधार मांगा, तो उसके बेसिस पे ही आपको क्रेडिट लिमिट दे देते हैं। बेसिकली क्या है, ये कंपनी है जो क्रेडिट कार्ड से टाइप करती है, फिर वो आप लोगों को अपने नाम से क्रेडिट कार्ड देते हैं जो एसोसिएटेड होता है बैंक से। अब इसका देखते हैं इसका अनबॉक्सिंग क्या है। बॉक्स तो बहुत अच्छा है इसका, डिजाइन्ड इन इंडिया, अनलाइक अदर कार्ड्स। तो इंडिया में डिजाइन किया हुआ है, तो खैर इसकी तारीफ तो मैंने बहुत सुनी है। से हेलो टू योर यूनिक कार्ड। अच्छा है, क्वालिटी भी इसके बॉक्स की अच्छी है, मतलब मोबाइल का बॉक्स बना रखा है क्रेडिट कार्ड को। फ्लिप ओवर फॉर डिटेल्स। अच्छा, थैंक यू वाला है, वेरी एक्साइटेड टू सी यू हियर। और अपनी इन्होंने केयर दे रखी है, ये कस्टमर केयर की फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी प्रोवाइड कराई हुई है। स्मार्ट बैंकिंग बाय एसपीएम बैंक, ये एसबीएम बैंक से एसोसिएटेड है। फिर ये आ जाता है आपका कार्ड। बिगिनिंग एंड मोर। अच्छा, चलो कार्ड को देखते हैं। और ये आता है आपका और बैग, टी बैग। अच्छा, बैग का टैग है, अपने बैग पे टांगो। ठीक है, बढ़िया, ठीक है। अरे मास्क है, वाह, यूनी का मास्क, क्वालिटी भी बहुत अच्छी है इसकी। यूनी इन्होंने छापा हुआ है, अच्छा है। एक चॉकलेट दी है, टोब्लेरोन की छोटी सी, स्विट्जरलैंड की चॉकलेट है, बहुत फेमस चॉकलेट है, आप लोगों ने सबको देखा ही होगा आपने। इसका कार्ड की क्वालिटी देखते हैं। अच्छा है, क्वालिटी तो अच्छी है, सब चीज़ें अच्छी हैं। मास्क दिया है, बैग टैग दिया है, टोब्लेरोन दी है, चॉकलेट, मतलब कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छा है क्वालिटी। इसको यूज़ करके देखते हैं। मेरी लिमिट अप्रॉक्स काफ़ी है लाखों में। अब इसके फ़ायदे और देखते हैं, क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है। बट ये है कि हाँ, लाइफ टाइम फ्री है। चलिए मिलते हैं फिर अगली बार किसी नई अनबॉक्सिंग पे।